भाई मैंने आज आउ गोटे हूँ सर्ट राइड माने आमर नयागढ़ सिमिली वाटरफॉल ये भुवनेश्वर रु हम 100 किलोमीटर हो। आज आम जाऊँ मु तो जेपी महापात्र आ ये सब आमर अच्छा आमर सचिन राकेश विकास श्रीदेव आमर ब्लगर भाई तो जान ब्लगर भाई तो जान हाँ ये गोटे दहीबरा किया चलो दहीबरा खाई बाहर भुवनेश्वर हाँ भाई आम जाऊँ ना खोर्धा रु नयागढ़ थी नयागढ़ पूर्व तो आम शिमिली गोटे आसो लेफ्ट टू डाइवर्सन आसो भाई भुवनेश्वर खोर्धा रोड रे एत डाइवर्सन कहना कौन ये रास्ता तो हो गला तथा डाइवर्सन 3-4टा हाँ चलो 3टा गाड़ी ला 3-3टा काम दिखा आग व्हीलटा मो सर्विसिंग करती आग व्हीलटा कौन टाइट जाम लगुच ग्यारेज वाला भी को काम नुह आओ देखा गले ना देखा चलो आम खोर्धार अच्छु बाहर है ना आम एपटे बाँ पटे जा ना राइट साइड कंटिलो भाई राइट साइड जमा केबे भी जीवनी राइट साइड एते हम्स जुआडे भी जीव यही पटे जीव नयागढ़ दे चलो आगुरी ये रास्ता भी खराब था कि आई होप भल कंस्ट्रक्शन हो जाए कहीं फुलवाणी गला बेलू कम चलता भल चलो आगुरी जाए गोटे लेफ्ट ना पड़ो आ कौन भल तो ऑन है भाई पहुँच गलु बहुत कष्टे मस्ते रास्ता ठीक ठाक थिला बुलाणी बंकाणी बहुत थिला अरे भाई एते गहली फुल पिकनिक देखिए केते आड़ हो चलो जगह भल अच्छे बहुत लोक आई डोंट लाइक क्राउड्स ऊपर जा आम देखा झरणाटा ये कौन देखा पिकनिक जोर जमे पूरा पूरा ऊपर अरे भाई हाँ पूरा ऊपर सब आड़ को जाऊँ भाई धीरे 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 ए भाई उठो उठो चलो
ऊपर झरना जस्ट ऊपर झरनाटा रेडी भाई आगे ही गली पड़ो रेडी लग रहा है अरे भाई ये पहाड़ नुहे ये हूँ कांथ राकेश आम सहित रही आस पारे कौन कर भाई तो आम आसीगलु टिके ऊपर को बढ़िया लगे हाँ ये बढ़िया लगे नहीं भला भ्यू नजर नंबर अच्छी तो ऊपर को जीवे बागे की जाए हाँ बहुत रिस्क भाई भाई टिके चप्पल पिंधिक आई आसो फिटनेस नहीं तो कंप्लीट नो मोर फिटनेस नहीं हेले पतला पिलाटा ये देखिए हमको क्या मिला चलू हाँ खोल रहे हैं जूता क्या सब खोलेंगे अभी ओह खतरनाक गोला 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 मस्त है तो यहाँ रुक सकते हैं अगर कुछ अकड़ जाएगा तो यहाँ पे रुक सकते हैं क्या कर रहा है इधर जूता उतर पकड़े बैठा बाबा ऐसा हाँ बाबा जूता कौन जूता पकड़ता है ना खतरनाक कौन कौन विकास खतरनाक ना भाई सक्सेसफुली तलू को आइलु जे शोरूम का जैकेट चोरी बहुत ये गोटे सुपर चैट करियो 100 टका जदी पिंडी ओड नुआ जैकेट और दरकारी जोटी भी आपण पाइबे ब्लॉग टी देखि सला दया कर डोनेट करंतु भाई सिमिली रो रिटर्न करथुलु जड़े मौसा आमु कहले कि आखरोटे कौन सान हांडी अच्छी भल जगहटा चलो देखिया रास्ता देख ये रास्ता टी भल रास्ता माने भल जगह रास्ता टी रो देखिया भल जगह कि खराब जगह देखिए जना पड़ो चलो हाँ चलो देखिया सीन हूँ सान हांडी सीन हूँ या किंतु गोटे माने गोटे लगुच कि गोटे आ गुंफा टाइप रो देखे देखे विकास टिके साइड हेलु देख ये आसुची झरणा पानीटा ये तो रही पानीटा बढ़िया सफा देखा ना कौन सेपटू जा पड़ो सेपटू हाँ हाँ बस देख जगह कौन
ମାନେ ଏଇଟା ଗୋଟେ ଏଇଟା କ'ଣ କେମିତି ହେଇଯିବ ଏଇଟା ପାଣି ଜମି ଜମି ଯେତେ ପାଣି ଆଗକୁ ଯାଇପାରୁନି ସେ ପଥର ପଥର ଖାଇ ଦେଇଛି ନା କ'ଣ ପୁରା ଗୁମ୍ଫା ଭଳିଆ ହେଇଛି ଦେଖ ଆରପଟକୁ ଯାଉଛି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛି ଜାଗାଟା ମାନେ ବସିକି ଭୋଜି କରିବାକୁ କେହି ନାହାନ୍ତି ଏଠି ହେଲା କିନ୍ତୁ ଭଲ ଲାଗୁଛି ମାନେ କେହି ଲୋକ ନାହାନ୍ତି ଇଏ ନାହିଁ ନାଇଁ ଭଲ ଲାଗୁଛି ଖତରନାକ ସିନ୍ ମାନେ ପଳେଇକି ପାହାଡ଼ ପାଣି ଏ ଲୋକେସନଟା ଏଇଟା ଭୁଷୁଡ଼ି ଯିବନି ତ ଆମେ ଯୋଉ ଠିଆ ହେଇଛୁ ପକେଇବାକୁ ପଡ଼ିବ ହଁ